अरे भाई भाई, इतने सारे गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी को चोर चोरी करके भाग रहा है? मैं तो पहचान ही नहीं पाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। अरे हो कलिया, तेरे बस की बात नहीं है मेरी गाड़ी को पहचानना। अरे भाई, मैं तो पहचान के ही रहूंगा अब तो। यही गाड़ी है जो चोर चोरी करके भाग रहा है, लेकिन इसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। ये क्या, इस चोर की गाड़ी को तो ऊपर ही पहुंचा दिया।